एक दिन छोटा बच्चा राहुल बगीचे में खेल रहा था। अचानक वह एक मधुमक्खी की तेज भनभनाहट सुनता है। जिज्ञासावश वह एक मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डाल देता है। तुरंत ही मधुमक्खी उसे डंक मार देती है। राहुल दर्द से चीख उठता है। उसकी माँ आकर उसका दर्द कम करती है और कहती है, प्रकृति का सम्मान करना सीखो, नहीं तो वह अपनी प्रतिक्रिया जरूर दिखाती है। उस दिन से राहुल समझ गया कि हर जीव का अपना एक स्थान होता है। मधुमक्खियों को भी हमारी तरह जीने का अधिकार है।